Hello everyone and welcome to the session. A very good afternoon. I welcome our guest of the day, Mr. Rajiv Kumar, and I thank you him for honoring our session with his presence, giving his very valuable time on behalf of the diademy.com. The purpose of this session is to ease your preparation to we know you are dealing with multiple issues as a student, and we as an institution and our guest like Mr. Rajiv Kumar today, our effort is that whatever issues you are facing, we facilitate you in resolving, in guiding your thought process about those issues. So with these words, I welcome everyone in this session, and let us start the session. And this session will be in the conversation form, where I will be asking the questions which have been asked by more than 100 people, and I have made the summary of those questions, and I will be putting those questions to Mr. Rajiv. He will be answering to those questions. Those questions are framed in such a way which is relevant for everyone, like current affairs, kaise deal karna hai, कंसिस्टेंसी कैसे मेंटेन करनी है, अनसर्टेनिटी को कैसे डील करना है, ऑल द इश्यूज विच आर डेल्ट विद, लाइक विच आर इम्पोर्टेंट फॉर एवरीवन. एंड एट द एंड ऑफ द सेशन यू विल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू आस्क योर क्वेश्चन डायरेक्टली विद मिस्टर राजीव कुमार. एंड इन बिटवीन ऑल्सो इफ यू हैव सम क्वेश्चन फ्रॉम द सेशन इटसेल्फ, यू कैन पुट इन द चैट बॉक्स. सो वेलकम मिस्टर राजीव कुमार, एंड I would like to request you to please share your journey about the UPSC preparation as an aspirant, as an officer. How is the life, and give an idea about your background. Yeah. So Rahul, thank you for having me. I think I'm audible. Am I audible? Yes. You are audible. Clear. Yeah, okay. So thank you for having me, and thank you each and every one of who is participating in this session, because it is a Sunday afternoon and we are all sleepy. And this time it's lockdown time, and everybody sitting at home confused what is happening in their lives, what is happening, how do we prepare. There's a lot of uncertainty all around here. So I welcome all of these enthusiastic individuals who have come, and they have this thing that they want to crack this exam and they want to give their best, and they have taken out time from their busy schedule to attend this session. So I welcome you all. So regarding this what my journey has been, so Rahul, I would like to share. So can I keep this session in Hindi and English? Is it fine? Yeah, sure. Okay. So I was working in an investment bank in Mumbai, and I was ki life mein bahut kuch sab kuch sahi chal raha hai, acha khasa paise se kama rahe hain and all that. And I realized ki main wahan par ek NGO join kiya maine aise hi, just to have office se wapas aate the to kuch to प्रोडक्टिव किया जाए अपने लाइफ में, ताकि हम सोसाइटी को किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकें. तो आई स्टार्टेड एन एनजीओ, और एक जिसमें मैं हम लोग पेपर बैग्स बनाते थे, और वहां पर मुंबई में एक घाटकोपर करके रीजन है, वहां पर कुछ हम लोग 10 लेडीज की हेल्प करते थे कि हाउ दे कैन यूटिलाइज देयर टाइम टू मेक दीज पेपर बैग्स एंड सेल एंड अर्न सम मनी, एंड वी स्टार्टेड टीचिंग देयर किड्स आल्सो. And slowly I realized that this thing that I'm doing is much more interesting than the job that I'm doing in front of my computer. And I thought that yaar kuch karna hai, kuch bada karna hai, if I want to serve the society as such, to mujhe kuch karna chahiye. And this is how I came into UPSC preparation. So full josh mein main aaya. I was like ki ab to main ek saal ke andar main I'll do everything, and I dedicated myself completely. And then UPSC shows the true self. It shows you the mirror. कि भाई ठीक है, you have to be a lot more than whatever you are doing right now. And I suffered many failures in my life. उसके बाद एक के बाद एक prelims clear नहीं हुआ, और tests में बहुत एकदम बेकार से number आ रहे थे. And I was like कि क्या हो रहा है life में. So I think many of you people also would be dealing the same thing. कि अभी prelims 31st May को था और वो हुआ नहीं, अब इट इज पोस्टपोन टू 4th अक्टूबर. देयर इज लॉट ऑफ अनसर्टेनिटी कि क्या करना है, कैसे होगा, कैसे प्रिपरेशन करनी है. तो
this is the thing. This is the best and the worst part of the UPSC preparation. It actually jolts you up ki bhai life mein tumko kuch karna hai, so you have to be dedicated. You're dedicated, hardworking. It shows you that who you are as a person. And during the course of preparation, it makes your personality like that you are like एक होता है ना जैसे कि एक किसी हीरे को तराशना जिस तरह से एक कोयले से एक हीरा बनाना. So that kind of preparation is, and that is why this preparation tends to be long, and it sometimes challenges you to deal with all the frustrations and all the negations in your life. कभी हमको किसी के सुनना है, कभी किसी के सुनना है, फिर all the कितने सारे preparation करनी है and all that. And once you are out of that, once you qualify the exam, then the best thing comes out of you ki haan, yes, you have been. Aur isme ye ek aisi preparation hai ki even though if you don't become an officer or even if you don't get selected, but you will never fail in life as such, because this prepares you for the life. And this, we must be very lucky to give this exam, and this itself is a big thing that you might have seen in your homes also ki log bolte hain ki bhai acha UPSC de raha hai to fir kuch na kuch acha hi kar raha hoga. It is like that. So take pride in having and preparing for this exam. And while you are taking the pride, also get to know that this exam demands a lot from you, and it is because it is the requirement of the exam. And the way you are preparing for it, you are also preparing for your life and for your exam. This is something that will shine you. This will shape up your personality. It is not just any exam. हम लोग universities में exams देते थे या कोई भी IIT JEE का भी exam दिया, but it is not like that. It is something that makes you a well-read individual, जो जानता है कि देश दुनिया में क्या हो रहा है, society में क्या हो रहा है, and not only knowing, but you can relate with what is happening. You can relate with the people around you, and that makes you an officer. So ये इस preparation को take it as a pride and take it like कि yes, मुझे ये करना है. और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो भी हमारा सिनेरियो है इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन, इट इज टू मच, लॉट ऑफ कॉम्प्लेक्सिटीज, लॉट ऑफ सोसाइटी, डिफरेंट पीपल फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड, बहुत सारी चीजें हैं हमारे पास. तो इन सब चीजों को करने के लिए लाइक यू हैव टू हैव एन ओपन माइंड, जिसमें आपको बहुत सारे चैलेंजेस भी मिलेंगे. कभी आप किसी एक बहुत ही गरीब आदमी से बात कर रहे हो पुअर जो डेस्टिट्यूट है, कभी आप एकदम एक इंडस्ट्री से बात कर रहे हो, एंड दैट शोज दैट कि द लेवल ऑफ द डाइवर्सिटी, और कि अलग अलग रीजन से बात कर रहे हो लोग. तो आपके पास अगर इतना नॉलेज नहीं है या फिर आपके पास एक बैकग्राउंड नहीं है कि ये चीजों को कैसे रिलेट करना है, तो देन इट बिकम्स अ चैलेंजिंग इन एडमिनिस्ट्रेशन. एंड दैट इज वाई दीज इसमें जो हम लोग इकोनॉमी पढ़ रहे हैं, हम लोग ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, सोसाइटी पढ़ रहे हैं, इट इज ऑल अबाउट दैट. To take it something like ki it is making you a whole complete individual, and if you go with that mindset, aapko kabhi bhi koi bhi cheez utha ke pad rahe ho to wo bore nahi lagega ki yaar main ye kyun pad raha hu, maybe it is ye kya zaruri hai kya padna. To us hisab se mujhe lagta hai ki iski preparation karni chahiye. To hum log ek I think it will something kuch to samajh mein aa raha hoga ki aapko ki kya chahiye, kya kis tarah ki dedication chahiye. तो कभी भी मेरा ये मानना है कि कभी भी मेहनत करने से हमको मुंह नहीं छुपाना चाहिए, हमें एकदम मेहनत करनी चाहिए. दिस एग्जाम डिमांड्स दैट, फेलियर्स आर अ पार्ट ऑफ दिस एग्जाम, सो एक्सेप्ट योर फेलियर्स, एम्ब्रेस देम. हाँ, आज आओ फेलियर आओ, ओके, एंड आई एम द स्ट्रॉन्ग पर्सन, आई एम द हीरा दैट विल डू इट. उस एटीट्यूड से चलना है. And all that कि ये सब लोग यही सोच रहे होंगे जब कोई टॉपर बन जाता है तो बस इसी तरह के वो देते रहते हैं, but it is not like that. Every person who has qualified this exam has gone through a lot of difficulties like you are going through right now. And it is the phase of life जिस जो आपको तराश रहा है, so let it be. And welcome to the preparation of this thing, and keep studying, and stay focused on this particular exam. ठीक है, हम लोग कुछ क्वेश्चंस ले सकते हैं कि क्या प्रिपरेशन करनी है, क्या आप लोगों के क्वेश्चंस हैं? या थैंक यू वेरी मच. आई थिंक यू हैव टच्ड अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया, बिकॉज़ दिस सेल्फ मोटिवेशन इज समथिंग व्हिच इज ऑलवेज अ प्रॉब्लम. बिकॉज़ जब हम इस एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो ऑन अ डेली बेसिस वी हैव नो एक्नॉलेजमेंट, वी हैव नो रिवार्ड. जैसे कि आप, मैं एक इंस्टीट्यूट में टीचर हूँ तो मुझे सैलरी मिलती है, या आप ऑफिसर, आपको सैलरी मिलती है, बट स्टूडेंट्स
part of this preparation, they don't have any reward on a daily basis. So there is something else required, internal motivation, jo aapne bataya ke that this examination will prepare not only for the like this service, but also for your life. So continuing with the same discussion, as there are a lot of postponements, what do you think should be the strategy to like keep going on despite multiple postponement of the examination? And there are also possibility that examination might not happen in the first week of October. Like there are some speculations because of this adverse scenario. So as a student, what should be their concrete structure so that they keep going? Okay, so let me जो इस preparation के course में हम लोग कुछ mistakes करते हैं, which is one of the mistakes is कि we believe on rumors कि क्या होने वाला है. हम लोग ये सोचते हैं कभी optional हटा दिया जाएगा, कभी ये सोचते हैं कि okay exam time पे होगा कि नहीं होगा. तो I think one major thing with this particular exam is कि don't believe on rumors. आपको एक एग्जाम देना है, वो चाहे जब हो, चाहे कल होने वाला है, चाहे वो अक्टूबर 4th को होगा या कभी भी होगा. You have to be ever ready for the preparation. अभी 4th अक्टूबर को एग्जाम की डिक्लेरेशन डेट है, believe in it कि वो 4th अक्टूबर को होगा. Don't go with speculation कि यार ये होगा कि नहीं होगा, अभी तो इस तरह की सिचुएशन नहीं आ रही है. इट इज नॉट योर जॉब, इट इज नॉट योर जॉब टू कंडक्ट द एग्जामिनेशन, इट इज नॉट योर जॉब टू स्पेकुलेट कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला. वॉट इज योर जॉब? Your job is to study for the exam. When it is declared, it is the exam is there. So exam, it is something like a game. जहाँ कुछ set of rules हैं, you have to go by the rules. तो अब उस set of rules में हमको ये दिया गया है कि 4th October exam है. Believe that कि 4th October को exam होगा, and your preparation should be according to that. ये एक major important point है. रही बात की यहाँ पर हमारे टेलीग्राम चैनल पे और मार्केट में हुआ रन में बहुत सारे रूमर्स चलते रहते हैं कि ये ऐसा होने वाला है, ऑप्शनल चला जाने वाला है, ये नहीं होगा इस बार. सो एक जो आपके स्टूडेंट होने का एक जो धर्म है वो ये है कि भाई आपको ये पढ़ना है, उस एग्जाम को पढ़ना है, उसके लिए तैयारी करनी है, तो उसको वो चीज कर. रही बात की अनसर्टेनिटी की, आपने पूछा कि किस तरह से हमको लाइक वी हैव टू स्टे फोकस्ड इन दिस अनसर्टेन सिनेरियो. तो लेट मी Just tell you कि ठीक है, this exam is completely uncertain. Prelims में क्या होने वाला है, mains में क्या होने वाला है, interview में क्या होने वाला है, we never know. और किस तरह से कैसे आगे आने वाले चीजों में क्या होने वाला है, we don't know. तो let's start to take this step by step. ठीक है, अगर हमको prelims देना है तो we have to be focused on prelims और prelims and prelims alone. अभी क्योंकि prelims की date नजदीक आ गई है, so we have to be focused on की prelims आने वाला है, उसके लिए पढ़ना है हमें. मेंस का वी कैन, मुझे लगता है कि अगस्त और सितंबर यू हैव टू बी कंप्लीटली डेडिकेटेड टू प्रीलिम्स. सो राइट नाउ इफ यू आर अपीयरिंग फॉर दिस प्रीलिम्स, देन आई थिंक इट इज द राइट टाइम टू स्टार्ट. और अगर आपने मई 31st तक पढ़ाई नहीं की थी, और अगर पढ़ाई की भी थी, तो अभी ये सही टाइम है आपको दोबारा से ये चीज करने का. दोबारा से आप पढ़ाई उसका रिविजन शुरू कर दीजिए. अब ये बात आती है कि हम लोग इतना पढ़ाई कर रहे हैं, कैसे ये चीज बहुत डिमोटिवेशन होता है, घर में कुछ समस्याएं होती हैं, कभी हम लोग देखते रहते हैं कि सामने वाले ने इतना पढ़ लिया, हमने नहीं पढ़ा. एग्जाम्स लिख रहे हैं, एग्जाम्स में अब हम लोग सोचते हैं कि इस बार जो ऑब्जेक्ट जो पेपर दे रहे हैं उसमें 100 से ऊपर आने ही आने हैं, 105-110 से ऊपर मेरा स्कोर आएगा. आते हैं 70-60, इस तरह से आ जाते हैं. तो इट इज ऑल दैट इज देयर, इसमें नो डिनाइंग ऑफ दैट फैक्ट, बट यू हैव टू बी कंसिस्टेंटली गोइंग ऑन एंड ऑन एंड ऑन. और इसके लिए मैं क्या करता था कि मैं डेली शेड्यूल बना लेता था कि हाँ चलो मुझे आज एक पेपर तो सॉल्व करना ही करना है, इतने क्वेश्चंस मुझे सॉल्व करने हैं. और आई वुड बी मोर, और ऐसा नहीं कि एक रिपीटेटिव चीज हो रही है, इट इज समथिंग लाइक कि मुझे एक्यूरेसी मेंटेन करके रखनी है. आई हैव टू लेसन द मिस्टेक्स, क्योंकि हम लोग अटेम्प्ट तो काफी कर देते हैं, बट द प्रॉब्लम इज कि उसमें काफी गलतियां भी होती हैं. And there we lose a lot of marks because of our mistakes, or just silly mistakes bhi hoti hain. You have to be careful that ki jo aapki accuracy hai usko aap maintain karke rakho. Aur wo cheez karne ke liye aapko bahut sare papers aap solve karoge, and you just see ki haan bhai mujhe main din mein kam se kam ek paper to solve karta hi tha. And over the jo period of time jab preparation hota tha, to main 80 to 90 papers maine solve kiye the for prelims. And this is actually required because of the kind of
questions that UPSC is putting in. कि हमको ये भी नहीं पता रहता है कि किस क्या क्वेश्चन से पूछा है, ये कहाँ से पूछ लिया. तो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर समथिंग दैट यू डोंट नो कि ये क्या है, और उसके बारे में कोई आइडिया भी नहीं है कि इसके क्या ऑप्शन है. मतलब समथिंग लाइक दिस आउट ऑफ द ब्लू क्वेश्चन एंड स्टिल आई हैव टू सॉल्व दिस क्वेश्चन एंड आई हैव टू गेट द करेक्ट आंसर. How to get to that level of preparation is by practicing more and more questions and exposing yourself to more and more variety of questions jo bahut institutes ke hote hain. And what is more important is that ki in sabse zyada important ye hai ki aapne past ke from 2013 onwards 13 se 18 tak ke jo bhi question papers hain unko kam se kam 3 baar unko revise kar lena hai specifically prelims ke. So look at their options, look at their key variety of questions ki kya kya diye hue hain har ek se kya kya kuch jo options hote hain. Sometimes it is like 2015 ka question hoga usme kuch options diye hue hain and you might see that 2017 ka jo question hai wo us 2015 ke options ko hi question bana karke de diya gaya hai. So you have to be ab ye sab cheeze pehli baar mein nahi aayegi is again and again in sab cheezon ko jo bhi aapne question papers diye hue hain unko dobara se dobara aap karte raho kam se kam 3 to 4 times at least. UPSC के जो भी पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं इट इज अ मस्ट उसको आप उसको सॉल्व करना बहुत जरूरी है. एंड सो दिस इज अबाउट दैट. और रही बात कि हाउ आई वाज मोटिवेटिंग माय सेल्फ क्योंकि मेरा भी ऐसे प्रिपरेशन का कोर्स था और मैं कैसे मोटिवेट करके रखता था तो मैं वही करता था कि पूरे दिन भर बैठ के पढ़ना बहुत मुश्किल होता है. एंड इट इज समथिंग लाइक 14 to 16 आवर्स पढ़ना तो बहुत ही इम्पॉसिबल है. तो मैंने क्या किया था अपने शेड्यूल में क्या करता था कि मैं 2 hours के स्लॉट करके रखता था लाइक कि सुबह मॉर्निंग में 8 to 10 मुझे पढ़ना है बाकी आई विल टेक 15 to 30 मिनट्स ब्रेक एंड देन 2 hours. और इसके लिए मोबाइल में एक ऐप आता है पोमोडोरो करके एक ऐप आता है क्लॉक वर्क पोमोडोरो. तो उसमें क्या होता है कि यू कैन जस्ट फिक्स किया आपको 3 घंटे पढ़ना है या आधे घंटे पढ़ना है या 2 घंटे पढ़ना है 1 घंटे पढ़ना है यू कैन जस्ट कीप इट और वो टाइमर की तरह चलता रहेगा. तो इट वाज लाइक कि मुझे फोकस स्टडी करनी है एकदम. अगर 2 घंटा बैठ के पढ़ रहा हूँ मैं तो 2 घंटा कंप्लीट फोकस में होगा कंप्लीटली फोकस करके मैं पढ़ रहा हूँ एंड देन आई विल टेक अ ब्रेक. एंड इन दैट ब्रेक व्हाट आई यूज्ड टू डू इज कि मैं 10 पुशअप्स मार लूंगा या फिर 10 जंप्स कर लूंगा. तो इट इज लाइक कि पूरा ब्लड सर्कुलेशन दोबारा से हो जाएगा एंड आई फील एनर्जेटिक एंड देन आई अगेन कम बैक एंड सिट ऑन माई टेबल एंड देन स्टार्ट स्टडिंग अगेन. तो कभी भी एट अ स्ट्रेच मैं बैठ करके नहीं पढ़ता था हमेशा आई विल टेक ब्रेक्स एंड डू दैट. इसकी वजह से क्या होता था कि मैं भी अपने ये सबके लिए काम कुछ लोग होते हैं कि शायद 3-4 घंटे बैठ के पढ़ सकते हैं बट आई थिंक दैट कि जो हमारा विल पावर होता है ना वो एक लिमिटेड रहता है. पहले में बहुत जोश रहता है कि आई विल डू दिस मतलब कि मैं तो ये 4 घंटे बैठ करके कर लूंगा एंड देन यू रियलाइज कि उतना नहीं हो रहा है. तो व्हाट आई यूज्ड टू डू इज कि ठीक है चलो मेरा एक आइडियल जो है वो 2 घंटे का है. किसी और के लिए कुछ और भी हो सकता है कि लाइक इट कैन बी समथिंग लाइक कि दे कैन स्टडी फॉर 3 hours और ओनली 1 hour 55 minutes. तो टेक स्टडी फॉर 55 minutes टेक 5 minutes ब्रेक डू सम फिजिकल एक्टिविटी एज इन लाइक डू सम जंपिंग और डू सम पुशअप्स वो करो एंड देन कम एंड सिट अगेन एंड देन डू इट. इसमें क्या रहेगा कि आपका जो एक एक आवर का जो प्रोडक्टिविटी हो रहा है ना वो काफी हाई हो जाएगा. यू कैन ट्राई डूइंग दैट. तो ये चीज कर सकते हैं. तो और बीच बीच में लाइक एवरी वीकेंड आई यूज टू वॉच मूवीज और 2-3 मूवीज हैं जिनको मैं हर बार देखता था उनको कम से कम मैं आई थिंक 20-25 टाइम्स मैं देख चुका हूँ. एक तो है कि लाइक मैट्रिक्स देखता था उसमें जो नियो है लाइक ही इज द वन ही सेज दैट एंड वो मुझे बहुत मूवी अच्छी लगती है. फिर बैटमैन तो बैटमैन की एक है ना डायलॉग की हम लोग बहुत पढ़ते हैं एंड इट इज समथिंग लाइक कि मैंने आज बहुत पढ़ाई कर लिया एंड व्हाट एल्स आई कैन गिव. तो उस एक बैटमैन में एक डायलॉग है कि यू हैव गिवन एवरीथिंग तो ही सेज कि नॉट एवरीथिंग येट. तो दैट थिंग वाज समथिंग मैंने सब कुछ तो दे दिया है बट नॉट एवरीथिंग आई हैव टू स्टिल अगेन सिट डाउन एंड अगेन. तो ये मूवीज में देखता रहता था. एक इंटरस्टेलर मूवी है जो मुझे बहुत फेवरेट लगती है उसमें भी यही चीज कुछ डायलॉग्स है जो बहुत अच्छे लगते थे. उसमें एक इंटरस्टेलर में एक डायलॉग है कि जब वो डॉकिंग करने के लिए जा रहे होते हैं इट इज अ वेरी वेरी गुड मूवी. तो उसमें इट इज लाइक दिस स्पेसशिप शिप इज कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड एंड ही हैज टू डॉक एंड एट द रोबोट सेज कि यू कैन नॉट इट इज डिफिकल्ट इट इज डिजास्टरस. तो ही सेज कि नो इट इज नेसेसरी आई हैव टू डू दिस. तो ऐसा करके था. तो
उस तरह से मैं भी मूवीज देखता रहता था, गाने सुनता रहता था, ऐसा नहीं कि पूरा कंप्लीटली पढ़ रहा था, बट यस फोकस स्टडी फॉर टू आवर्स, एटलीस्ट 2 आवर्स वो करना चाहिए आपको, बैठ के देखना चाहिए, क्योंकि 2 घंटा आपको बैठना है, एग्जामिनेशन हॉल में बैठना है, दैट इज इम्पोर्टेंट. तो डू विद दैट. तो ये मेरा सजेशन रहेगा कि फोकस स्टडी करो और टेक ब्रेक्स, एक्सरसाइज करते रहो, बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड या सो दिस इज द थिंग. Really wonderful. Like you have actually answered many questions. Ki stress booster kya hone chahiye, and you have shown the other view of the life. Ki aapko sirf padhna nahi hai. You have to be a comprehensive person. Like a 360. You have to live a 360 degree view life. Preparation ke dauran bhi you have to be physically fit, be enthusiastic, and you can follow your passion also. So definitely that is very, very important for keep going even if it is uncertain time. And very, very importantly ki aapne bataya ki daily question solve karne hai, theek hai, to chahe wo prelims ke rahe hain, mains ke rahe, like working on a daily basis, we have to keep focusing on today's target. Aaj ka target kya hai hamara. Great, thank you very much. Now one area is the current affairs. The current affairs is one area जिसमें हर कोई स्ट्रगल करता है, प्रीलिम्स में करंट अफेयर, मेंस की करंट अफेयर्स, और हाउ टू रीड ऑन अ डेली बेसिस, हाउ टू मग अप, कितना करना है, कितनी सोर्स फॉलो करनी है, न्यूज़पेपर पढ़ना है नहीं पढ़ना है, वीडियो देखनी है, लाइक दिस इज वन एरिया व्हिच इज नेवर एंडिंग. सो व्हाट इज योर टेक ऑन द करंट अफेयर्स? ओके, सो करंट अफेयर्स सबके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है, एंड हाउ टू डू इट, देयर इज लॉट टू डू, एंड बिलीव मी यू विल नेवर बी एबल टू कम्प्लीट करंट अफेयर्स. सो डोंट जस्ट लेट गो दैट आइडिया दैट आई विल बी एबल टू मास्टर एवरीथिंग इन करंट अफेयर्स दैट इज कमिंग डे इन एंड डे आउट इन सो मेनी पेपर्स जो द हिंदू पढ़ते हैं, इंडियन एक्सेस पढ़ रहे हैं, काफी चीजें हम लोग करते लगते हैं, लाइक दिस इंस्टीट्यूट नोट कुछ करंट अफेयर्स उठा लिया, कहीं पर भी मार्केट में गए, सो जस्ट लेट गो ऑफ दैट आइडिया दैट यू विल मास्टर करंट अफेयर्स, बिकॉज देयर इज लॉट ऑफ थिंग्स टू बी डन. So I think here what we require is that ki kuch focused hona chahiye, yahan par bhi focused hona chahiye. And how to do that? Prelims ke liye jo prelims ke current affairs hai, that is different from mains ke current affairs, and that is different from interviewer current affairs. Prelims ke current affairs mein it is like ki more of some factual ki ye scheme mein kya cheeze di gayi hain, aur like ki kuch environment se related kuch hua, ya fir geography se there something, some volcano eruption kind of thing. So these are some specific things that are covered in the newspapers. So uske liye aapko newspaper padhna zaruri hai, that is should be the part of your life. Abhi bhi main newspaper padhta rehta hu, daily nahi padhta hu, lekin I hamesha ye rehta hai ki main padhta zaruri hu. Aap bhi ek newspaper reading ka jo habit hai wo aap logon ne develop kiya hi hoga, continue doing that, just read newspaper for the sake of reading the newspaper. वही बात की प्रीलिम्स के लिए क्या करना है, तो प्रीलिम्स में अगर आप न्यूज़पेपर से एक एक पॉइंट उठाने लगोगे तो इट इज अ वेरी टायरिंग प्रोसेस. मैंने स्टार्टिंग में यही किया था, इट वाज लाइक कि मैं बहुत सारी चीजें लिख लेता था व्हिच आर सम अननेसेसरी थिंग्स. सो मैंने क्या किया कि आफ्टर द पॉइंट ऑफ टाइम मैंने वो छोड़ दिया. मैंने कुछ इंस्टीट्यूट्स के जो करंट अफेयर्स की बुकलेट्स आती थी वो पढ़ना शुरू कर दिया, और उसमें मैं करंट अफेयर्स प्रीलिम्स के लिए मैंने उससे करंट अफेयर्स किया. और उसमें भी क्या किया कि सारी चीजें पढ़ना मैंने वो भी पॉसिबल नहीं होता था, बिकॉज़ इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिमेम्बर अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो मैंने उसके लिए मैं क्या करता था कि जितने भी प्रैक्टिस के पेपर्स होते थे किसी भी इंस्टीट्यूट्स का उठा करके, लाइक कुछ स्पेसिफिक मैंने फाइनलाइज कर लिया था कि ओके ये 2 इंस्टीट्यूट्स मैं ले रहा हूँ, इनके मैं करंट अफेयर्स का जो कुछ भी आएगा वो मैं करूँगा, एंड उसको कम से कम 2 से 3 बार सॉल्व करूंगा. तो आई इवन इफ आई would have skipped that particular current affairs in my reading newspapers, but wo jab question ke form mein aata hai to it forces me to think ki iska answer kya hoga, because I don't know what the question is, mujhe nahi malum hai ki current affairs mein aaya bhi tha ki nahi, kaun se newspaper mein aaya tha, but still I have to answer that question. So what I am forcing myself to think ki iska kya hoga, ki kis tarah se iska is question ka wording diya hua hai, kaise options diye hue hain, and I'll try to figure out what the answer is. इसमें मैंने ये अपने आप को इस तरह से ट्रेन कर दिया था कि इवन इफ आई डोंट नो व्हाट द क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट, और वो कहीं से भी रैंडम क्वेश्चन आ गया, स्टिल उसकी जो उसको सॉल्व करने की जो एक्यूरेसी थी वो काफी हद तक इम्प्रूव हो गई थी काफी प्रैक्टिस के बाद. तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि फॉर प्रीलिम्स अगर आपको करना है तो यू कैन टेक अ बुकलेट, स्टार्ट न्यूज़पेपर उस तरह से मत पढ़ो कि एक एक लाइन पढ़नी है,
स्टार्ट सम बुकलेट्स और उससे पढ़ लो. एंड मोर इम्पोर्टेंट इज, बुकलेट से भी इम्पोर्टेंट है, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो और उसमें जो क्वेश्चन आ रहे हैं उसका एक अलग से नोटबुक में, जैसे कुछ मेरे पास एक नोटबुक रखी है जिसमें मैं कुछ कुछ नोट करता रहता था. अगर कुछ आया जैसे मान लो कि कुछ एक कुछ मिसाइल के बारे में आया या फिर समथिंग, तो आई विल जस्ट नोट इट डाउन कि हाँ ये चीज इम्पोर्टेंट है. अगर कुछ कोई एक ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स के बारे में कुछ आया तो उसको नोट करके रखता था. इसमें वो क्वेश्चंस में जब आया ना तो मैंने जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए हैं उनसे मैंने अपना करंट अफेयर्स का एक नोटबुक बना लिया था बिकॉज दीज आर द हॉट टॉपिक्स और इनमें से कुछ ना कुछ आ सकता है. तो इट इज समथिंग लाइक मेरे पास 50-60 पेजेस ऑफ छोटे छोटे स्निपेट्स बन गए थे फॉर प्रीलिम्स. अब आती है बात मेंस की. तो मेंस में किस तरह से हमको करंट अफेयर्स को हैंडल करना है, उसमें जरूरी ये होता है कि लाइक व्हेन वी आर रीडिंग न्यूज़पेपर्स तो उसमें सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट आपको पता ही है वो पेज होता है हमारा ओपिनियन ओपेड वाला पेज होता है. तो व्हाट इज व्हाट द ऑथर्स आर राइटिंग, व्हाट दे आर डिस्कसिंग अबाउट इज इम्पोर्टेंट. सो मेक इट, आई यूज टू रीड इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू मैं कम ही पढ़ता था. मुझे इंडियन एक्सप्रेस ज्यादा अपीलिंग और ज्यादा अच्छा लगता है, उसमें एक्सप्लेन सेक्शन आता है दैट इज वेरी गुड. तो मैं वो पढ़ता था, उसकी जो ओपिनियन के पेजेस थे वो डेफिनेटली पढ़ता था और उनमें से मैं नोट्स बना के रखता था, वो नोट्स बना रहता. बाकी और न्यूज़पेपर में जो कुछ भी आ रहा है डेली बेसिस वो मैं नहीं करता था. इसमें भी करते वक्त मैं ये होता था कि जब भी ओपिनियन पेज पढ़ रहा हूँ तो ओपिनियन पेज का जो स्टार्ट है, अगर मान लो कि इंडिया चाइना के बारे में भी दिया हुआ है या फिर COVID-19 के बारे में दिया हुआ है, तो हाउ द ऑथर इज स्टार्टिंग दैट पर्टिकुलर आर्टिकल एंड हाउ that particular author is ending that article. उसमें कहीं बीच बीच में कुछ quotes होंगे और starting उसको introduce कैसे किया, point और end कैसे किया, जो introduction है और conclusion है वो कैसे किया. If it is very attractive, if it is it is giving something, then I would note it down because it will help me in essay and it will also help me in writing my GS answers जिसका introduction part में लिख सकता हूँ या जिसका ending part जो conclusion है वो लिख सकता हूँ. तो ये चीजें यहाँ से मैंने निकालना शुरू किया एंड दिस वाज समथिंग दैट आई यूज्ड टू डू. और इसमें मैंने मेंस के लिए पेपर न्यूज़पेपर ज्यादा पढ़ा रैदर देन प्रीलिम्स के लिए, ये चीज की थी मैंने. और एक और चीज जो मेंस के लिए इम्पोर्टेंट, अब इसमें भी होता है कि हमारे पास बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा हो जाता है, तो व्हाट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग जो हमको क्वेश्चन उसको बन सकता है, उसके लिए मैंने जो जो राज्यसभा टीवी में जो बिग पिक्चर आता था उस पर जो भी डिबेट्स हो रही थी उसका एक लिस्ट था मेरे पास कि ये वाले टॉपिक्स जो हैं, दीज आर डिबेट, इन पर डिबेट्स हुई हैं, बिग पिक्चर में डिबेट्स हुई हैं, दीज आर इम्पोर्टेंट, इससे क्वेश्चन बन सकता है. तो सब कुछ सारे ओपिनियन पेजेस को पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट जो बिग पिक्चर में जो जिस पर डिबेट्स हुई हैं दे आर द इम्पोर्टेंट थिंग्स. और जो जो ऑल इंडिया रेडियो न्यूज का जो स्पॉटलाइट होता है उसमें भी, उस पर भी जो कुछ डिस्कशन होता है दे आर इम्पोर्टेंट, दे आर बिकॉज दे आर इन डिस्कशन, बिकॉज सम पॉलिसी मेकर्स आर डिस्कसिंग दैट, सो इट इज इम्पोर्टेंट, इस पर क्वेश्चन बन सकता है. तो हर चीज पढ़ने के बजाय अगर मुझको जब जब मेंस नजदीक आ रहा है तो एटलीस्ट जो बिग पिक्चर में है और स्पॉटलाइट में जो भी टॉपिक्स पर डिस्कशन हुआ है उस पर अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो वो मुझसे मिस नहीं होना चाहिए, तो वो चीज डेफिनेटली होनी चाहिए. और बाकी सारे जो ओपिनियन पेजेस हैं वो बड़े भले ही नोट्स बन गए हैं लेकिन उनको मैं रिवाइज बस ऐसे ही देख लिया, लेकिन जो ये वाले जो है बिग पिक्चर और स्पॉटलाइट में जो कवर है ये डेफिनेटली आने चाहिए इस पर जरूर. और उसमें जो अगर आप ये स्पॉटलाइट और पिक्चर सुनोगे तो उसमें बहुत अच्छे प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेबल सॉल्यूशंस दिए रहते हैं, सो दैट इज इम्पोर्टेंट एंड दैट इफ आई ब्रिंग दैट इनटू माय आंसर इट विल बी अ गुड थिंग. सो ये हुआ प्रीलिम्स का और मेंस का करंट अफेयर्स मैंने किस तरह से हैंडल किया. वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच. वन मोर एरिया व्हिच स्टूडेंट्स आर हैव बीन आस्किंग इज द हिस्ट्री, लाइक आपका हिस्ट्री ऑप्शनल रहा है, सो एज एन ऑप्शनल आपके क्या व्यू होगा, आपका क्या प्रिपरेशन का, लाइक यू कैन गिव की हाउ टू स्टार्ट और हाउ टू एनरिच योर आंसर. एंड इन द जीएस पेपर ऑल्सो, इन द जीएस पेपर वन स्टूडेंट फेस प्रॉब्लम व्हेन देर इज सम अनसर्टेन क्वेश्चन, सम क्वेश्चन फ्रॉम न्यू एरिया, सो व्हाट शुड बी द अप्रोच इन द जीएस पेपर वन फॉर एवरी वन. Okay, so for in general, I'll talk about history in general, and then I'll talk to history specific to the history option students. So for history in general, for GS paper 1, I think it is cliche, but I would again repeat it, is that NCRTs are important. And there can be no denying of the fact that NCRTs say questions banke aate hain, but it is something like it is not perceptible ki ye yahi se aaya hai, NCRT se aaya hai. It is about ki NCERT अगर आप 2-3 बार पढ़ोगे
देन यू विल रियलाइज कि ये क्वेश्चन इस तरह से ट्वीक किया जा सकता है और इस तरह से किया जा सकता है. रिगार्डिंग अब वही होता है कि न्यू एनसीईआरटीज में आप देखोगे कि अगर प्रीलिम्स के लिए जैसे अभी किसी ने डाला है कि प्रीलिम्स के लिए कैसे पढ़ना है एंशिएंट और मेडिवल, तो इफ यू सी एनसीईआरटी पढ़ना बहुत जरूरी है, उसको आप 2 से 3 बार रिविजन, इट इज वेरी मच इम्पोर्टेंट. हाउ टू गो अबाउट फॉर प्रीलिम्स इज दैट कि कभी भी आप हिस्ट्री एंशिएंट जो एनसीईआरटी को उठाओगे तो उसमें कुछ पिक्चर्स होंगी और कुछ पीछे एट द बैक ऑफ द पेजेस कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे, हर एक चैप्टर पर कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे. और अगर आप जो क्लास 11th की आर्ट एंड कल्चर पर एक बुक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. तो मैंने क्या किया था कि हिस्ट्री में जितने भी मैप्स हैं या फिर जितने भी इमेजेस हैं उनको एक कॉपी पेस्ट करके एक अलग से एक वर्ड फाइल बना के रखी थी मैंने. और वो चीज था कि ये चीज इंपॉर्टेंट है. एंड दिस इज नॉट ओनली फॉर हिस्ट्री, दिस इज फॉर एनवायरमेंट एंड ज्योग्राफी ऑल्सो. बिकॉज क्या होता है कि ज्योग्राफी, अब आप एनसीईआरटी की ज्योग्राफी देखोगे तो ओवर द क्लासेस 6, 7, 8, 9 उसमें कम से कम आपको यू विल हैव सम 40-50 मैप्स जो होंगे, इंडिया के मैप्स होंगे और वर्ल्ड के मैप होंगे. जस्ट टेक आउट दोस प्रिंट, उसका जेरोक्स कर लो या फिर प्रिंट कर लो, उसके लिए अलग से आपकी 50-60 पेजेस की एक मैप की नोटबुक बन जाएगी जो आपको रिवाइज करनी है फॉर प्रीलिम्स, एंड इट इज अ मस्ट. और जो भी जैसे ज्योग्राफी के लिए भी आप पढ़ रहे हो तो उसमें क्या होता है कि कुछ एक स्निपेट्स दिए रहते हैं कि एक जैसे एक 2014-15 में रोडोडेंड्रॉन के बारे में क्वेश्चन आया था, इट वाज अ फोटो इन वन पर्टिकुलर एनसीईआरटी बुक, वो चीज करके रखी गई थी तो वहां से वो लिया था. उसी तरह से जो एंशियंट और मेडिवल है इसके लिए भी क्या होता है कि बहुत छोटी छोटी चीजें एक एनसीईआरटी में दी रहती हैं वो आपको पढ़ना बहुत जरूरी है. तो इसीलिए मैं यही कहूंगा कि जस्ट जो एनसीईआरटी है वो पढ़ना जरूरी है फॉर एंशियंट एंड मेडिवल. और जो मॉडर्न के लिए है, मॉडर्न के लिए आप पढ़ते हैं जैसे बिपिन चंद्रा है और वो जो स्पेक्ट्रम है वो पढ़ना काफी जरूरी है. इन सब ये कि जो अगर आप इसको रिड्यूस कर दोगे सिलेबस तो आपके पास कम से कम 4-5 बुक्स होंगी जो जो हिस्ट्री के लिए पढ़नी होंगी. एंड डोंट गो बियॉन्ड दैट बिकॉज अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट नहीं हो एंड इफ यू स्टार्ट वेलिंग इन टू हिस्ट्री तो यू विल वेस्ट अ लॉट ऑफ टाइम. इसलिए मेरा ये मानना है कि आप अगर आपको सिर्फ अगर आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट नहीं है तो कीप सम लिमिटेड बुक्स, उसको बार बार उसको रिवाइज करो एंड स्टार्ट टेकिंग क्वेश्चंस फ्रॉम वेरियस सोर्सेज. लाइक जो यूपीएससी के जो भी लास्ट ईयर के पेपर्स हैं उसमें हिस्ट्री के क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं और जो भी कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उसमें हिस्ट्री के क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको आप सॉल्व करते रहो. और अगर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिलता है मेक अ नोटबुक, उसमें आप वो नोट करते रहो ये क्वेश्चन पूछा गया है इसको आप नोट कर लिया. इस तरह से इसकी प्रिपरेशन करनी है. रिगार्डिंग हिस्ट्री ऑप्शनल क्या करना है, तो हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए भी मैंने कहीं से कोचिंग नहीं ली थी हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए, बट टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी. तो टेस्ट सीरीज आर इम्पोर्टेंट. अगर आप कोई भी कहीं पर भी कोचिंग नहीं ले रहे हो बट स्टिल यू हैव टू ज्वाइन टेस्ट सीरीज बिकॉज उसमें आपको पता चलता है कि वट एवर इज देयर इन योर हेड इज इट कमिंग ऑन योर पेपर, बिकॉज ऑन दैट बेसिस यू विल बी गेटिंग मार्क्स. और उस चीज पर इवैल्यूएशन होगा. हमको लगता है कि हमको आता है बट व्हेन वी स्टार्ट राइटिंग इट देन वी गेट द ट्रू पिक्चर दैट ओके ये चीज यहाँ पर गलती की हमने. इसलिए टेस्ट सीरीज इम्पोर्टेंट है. रिगार्डिंग हिस्ट्री ऑप्शनल की प्रिपरेशन कैसे की जाए, तो इट इज लाइक उसमें भी बहुत बेसिक जो भी रिकमेंडेड बुक्स हैं, लाइक मैंने पूरा कम्प्लीटली बेस किया था अपना जो इग्नू की बीए की बुक्स हैं हिस्ट्री ऑप्शनल की, उसको कम्प्लीटली किया था, मतलब ए टू जेड उसको कम्प्लीट किया था. एंड आई डिड नॉट रिफर एनी अदर थिंग. जो उपेंद्र सिंह है उसको मैंने सेलेक्टिवली पढ़ा था और बाकी बहुत जो भी सतीश चंद्रा है और बहुत सारे अलग अलग बुक्स हैं उनके लिए मैंने सेलेक्टिव स्टडी की थी. और बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स की पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में मैंने बहुत ज्यादा काम किया था कि इस अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया तो उसको किस तरह से आंसर करना है, ये चीज मैंने की है. हिस्ट्री पर हम लोग एक और सेशन कभी कनेक्ट कर सकते हैं अगर सिर्फ हिस्ट्री ऑप्शन वाले स्टूडेंट्स के लिए वो किया जा सकता है उसके लिए, बिकॉज अभी इट वॉन्ट बी यूजफुल फॉर रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हु आर देयर. ओके या डेफिनेटली लाइक ऑप्शनल इज वन एरिया व्हिच इज वेरी स्पेसिफिक टू फ्यू पार्टिसिपेंट्स एंड दे मे हैव द एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, सो वी कैन सी दैट. थैंक यू. There is one more area ki how to make the notes or okay. notes prelims ke liye banane hain mains ke liye banane hain because everyone says ki notes banane bahut zaruri hain, at the same time it is not humanly possible to make the notes for all the subjects, so how to go about it. हाँ तो फिर देखो अगर prelims के लिए note बनाने हैं तो I told you कि अगर सिर्फ current affairs के लिए note बनाने हैं
तो आई थिंक यू शुड गो अहेड विद योर न्यूज़पेपर स्टडी, दैट इज इम्पोर्टेंट. एंड जो आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का भी कोई रेफर कर रहे हो तो वहां से भी आप वो आप नोट्स बना के रख सकते हो. एंड फॉर एवरी जैसे एनवायरमेंट के लिए, ज्योग्राफी के लिए, हिस्ट्री के लिए, इवन कीप अ सेपरेट नोटबुक आउट ऑफ इट. और जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उसमें से भी कुछ निकल आ रहा है तो यू कैन जस्ट कीप इट इनटू इन सेपरेट नोटबुक. एंड समटाइम्स इट गेट्स सो टीडियस की राइटिंग समथिंग डाउन. तो मैंने क्या किया था कि लाइक वन नोट और मिरर ऑनलाइन नोट्स और जो मेरे नोटबुक के नोट्स हैं उन दोनों में एक बैलेंस बना के रखता था. समटाइम्स इट इज लाइक कि मैं कोई आर्टिकल पढ़ रहा हूँ तो वहां से बस कॉपी पेस्ट करके मैंने एक अपने वन नोट वाले उसमें डाल दिया, तो वो चीज वहां पर जस्ट कॉपी और पेस्ट कर दिया, उतना उसमें ज्यादा एफर्ट नहीं लगा. इट इफ इट इज मोर इम्पोर्टेंट देन आई वुड मेक इट नोट ऑफ इट, किसी नोटबुक में मैंने नोट बना के रखता था मैं वो चीज का. ठीक है, और एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप कभी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारी कुछ एग्जाम कुछ चीजें न्यूज में कुछ आर्टिकल्स चल रहे होते हैं या कुछ एग्जाम्पल चल रहे होते हैं. समथिंग लाइक कि लाइक अभी COVID-19 के टाइम्स पे देयर हैव बीन सो मेनी लाइक हीरोइक थिंग्स दैट पीपल हैव डन, दीस आर सो इंस्पिरेशनल स्टोरीज. और कई जगह पर कुछ एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पर बहुत अच्छा काम होता है. तो ये इट इज समथिंग लाइक कि एक अलग से एक नोटबुक बना के रखी थी जिसमें देयर आर ओनली एग्जांपल्स. लाइक अगर आपने अभी देखा होगा कि एक जो बिहार की एक लड़की है, शी हैज साइकिल्ड फ्रॉम दिल्ली टू बिहार. सो ये दीस थिंग्स शो दैट कि अगर आपको एथिक्स में कुछ आंसर लिखना है तो यू कैन पुट दैट एग्जांपल. अब ये क्या है कि इमीडिएटली नहीं आएगा जब तक आपने इसको एक नोटबुक पर एग्जांपल बना करके नहीं रखा. एंड इफ सम पुलिस ऑफिसर लाइक अभी कुछ पुलिस ऑफिसर्स हैं, कुछ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स हैं, जिन्होंने लोगों की हेल्प की. लेकिन आज ही मैं एक वीडियो देख रहा था कि अ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बॉट ऑल द वेजिटेबल्स ऑफ अ वेजिटेबल सेलर सो दैट शी कैन गो होम एंड नॉट वेंचर आउटसाइड. सो दीज आर सम फ्यू एग्जांपल्स जो एक बहुत जो दिखाते हैं कि लाइक यू हैव एन एम्पैथी टुवर्ड्स द लोअर सेक्सुअल सोसाइटी. और इस इन चीजों को आप एथिक्स के आंसर्स में यूज कर सकते हो. और उसी फिर अगर मान लो कि कुछ जैसे आपने अगर वो ग्रेटा थुनबर्ग के बारे में सुना है कि अगर उसने कुछ लिखा है तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है ही है. बट क्या इस क्वेश्चन ये जो करंट अफेयर्स है इसको क्या मैं अपने आंसर में ला सकता हूँ कि नहीं ला सकता हूँ. तो ये जब आप न्यूज पर पढ़ रहे हो तो इस तरह की बहुत सारी चीजें चलती हैं उनको आप एक निकाल करके एक नोटबुक में रखो और वो सारे एग्जाम्पल्स को जो भी आपने न्यूज पेपर से कलेक्ट किया है उनको आप अपने आंसर्स में डालो. Because that will make your answer stand out. तो इसी तरह से अगर कोई भी जैसे कुछ भी हो रहा है, अगर environment से related कुछ भी article आ रहा है उसमें वो उस example को अगर आप अपने answer में डालोगे तो आपका एक या दो marks आपको extra ही मिलेंगे because of that particular example. And ये चीज बहुत ज्यादा important होती है जब हम लोग ethics के ऊपर solve करते हैं. तो आपके अभी आप न्यूज में पढ़ोगे तो there will be so many inspirational stories of district magistrates, of police officers, of local people who have done something beyond the call of duty. इन सब को अगर आप अपने आंसर्स में लेके आओगे तो आपका इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी, प्रोबिटी ये सारे एग्जाम्पल्स आपके कवर हो जाएंगे. एंड दीज आर समथिंग न्यू एग्जाम्पल्स, नॉट सम जो घिसे पिटे एग्जाम्पल्स होते हैं जो सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में रहते हैं वो नहीं रहते हैं. एंड दैट गिव्स अ फ्रेश लुक टू योर आंसर, सो दैट गिव्स एन एक्स्ट्रा मार्क्स. यस डेफिनेटली. One more area which students are asking is about the answer writing for the mains, because mains में हम लोग बहुत पढ़ते हैं और answer writing भी बहुत करते हैं. तो what should be the approach to do the answer writing so that in the minimum possible time we can actually take the real advantage of the answer writing? ये daily basis पे होने चाहिए या weekly basis पे होने चाहिए? And should it be evaluated? Should it be self-evaluated? Like how to go about it? Okay, before I answer this question, there are so many questions that are coming up on chat. So, मैं उनको एक-एक करके लेता रहूँगा. So, I'll just answer this question and then we'll go about that. So, don't worry. Each and every question of yours will be answered. Regarding answer writing may see UPSC is about three things. ठीक है? UPSC wants you to be prepared to read, write and speak. Read मतलब आपको बहुत रीड करना पड़ता है. यू हैव टू लाइक रीडिंग शुड बी योर नेक, इट शुड बी अ पार्ट ऑफ योर पर्सनालिटी. ठीक है, ये तो मानना ही है कि मतलब विदाउट रीडिंग आप इसमें कुछ कर नहीं सकते. राइट, बिकॉज़ राइट जो मेन एग्जाम होता है दैट इज ऑल अबाउट राइटिंग योर थॉट्स इनटू सम कंडेंस्ड फॉर्म 200 वर्ड्स. और आता है स्पीक आ जाता है आपका इंटरव्यू के टाइम पे कि आप बोलते कैसे हैं. यही तीन चीजें आपको प्रिपेयर करनी होती है, रीड, राइट एंड स्पीक.
ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस ऑफ द एग्जाम्स में होता है. ठीक, अब इसमें अगर हम लोग सिर्फ आंसर राइटिंग में, व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट इज दैट कि आपने जो पढ़ा है और आपकी जो समझ है उसको आप अपने आंसर्स में किस तरह से लेके आ रहे हैं, एंड हाउ वेल यू आर कम्युनिकेटिंग विद द एग्जामिनर, जिससे उसको समझ में आ गया है कि आप एक पॉजिटिव थिंकिंग इंडिविजुअल हैं, आपको समझ है चीजों की. ये चीज को लाना बहुत जरूरी है. ये चीज कैसे लाई जा सकती है? ये चीज ऐसे लाई जा सकती है जब आप वेल रेड हो. वेल रेड होंगे तो क्या होगा कि आपके पास अच्छे अच्छे कोट्स, अच्छे अच्छे मतलब कुछ थिंकिंग, कुछ थॉट्स आएंगे, कुछ जो न्यूज़पेपर्स में दे रहते हैं, और कुछ आप एग्जांपल्स डाल सकते हैं जिससे ये पता चलता है कि आप अवेयर हो चीजों के, एंड समटाइम्स योर ओन सजेशन कि हाँ कि इस तरह से होगा ऑन अ फ्यूचरिस्टिक नोट कि चीजें आ जाएंगी ऑन अ पॉजिटिव नोट. ये चीज कर सकते, ये चीज की जा सकती है. अब ये तीन चार कॉम्पोनेंट्स बताए हैं चीज कैसे करना है. तो आंसर राइटिंग इम्पॉर्टेंट है. ये आपको you must be settled with the fact that answer writing is important and you have to do answer writing. और ये practice से आती है. तो it is something like कि you if you are able to do at least one answer daily, it is very good. But और अगर आप इससे beyond कर सकते हो तो it is much better. But sometimes it so happens that कि आपने पूरे दिन में कुछ नहीं किया है और आपको answer writing भी नहीं कर रहे हो, तो मेरा यही सजेशन रहेगा कि if you are not writing, then it is kind of very difficult for you to prepare yourself for in after prelims ki ha bhai main ye kar lunga, ye answer writing aa jayegi mujhe, thoda difficult ho jata hai. To aapko hamesha roz kam se kam at least agar aap kuch bhi nahi likh rahe ho to aapne agar koi article padha hai uska ek summary bana karke likh lo. Matlab during the starting phase of preparation jab hum log just padh hi rahe hote hain, seekh hi rahe hote hain, to at least agar aapne koi article padha, just summarize it and write in say 30 to 40 words ki okay this is the summary of the article. ये चीज है. डेली करना अगर कोई पूछेगा तो मैं कहूंगा कि यस इट इज नेसेसरी, बिकॉज अगेन इट विल बिकम अ पार्ट ऑफ योर पर्सनालिटी दैट आई कैन राइट, जस्ट लाइक रीडिंग राइटिंग ये जरूरी हो जाता है कि आपको लिखना जरूरी है. और टाइम्ड तरीके से लिखना ऑफ कोर्स काफी ज्यादा जरूरी है. उसके लिए आप अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो तो उसमें लाइक यू हैव अ प्रेशर कि हाँ भाई मुझे इसको इतने मिनट के अंदर ही कम्प्लीट करना है. और जब आप टाइम प्रेशर के अंडर करते हो वो चीज, तो उसमें आपको कौन से थॉट्स को प्रायोरिटाइज करना है, कौन से पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज करना है, तो उससे आपका स्ट्रक्चर बन के आता है. ये सब चीजें एक बार में नहीं आती हैं. यू हैव टू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग प्रैक्टिसिंग प्रैक्टिसिंग. अब रही बात कि आंसर राइटिंग को किस तरह से और अच्छा किया जा सकता है, तो देखो एक तो है कि मैंने आपको बताया कि जो न्यूज पेपर है वो आपका ब्रेड एंड बटर है. उसमें से आपको जो भी एग्जाम्पल्स मिलते हैं यू हैव टू टेक इट आउट. आप हर एक तरह के आपका हर एक चीज के लिए, आपको एग्रीकल्चर के लिए, एनवायरनमेंट के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए, ज्योग्राफी के लिए आपको एग्जांपल्स मिलते रहते हैं. वो सारे एग्जांपल्स आप लेकर के आओ, अपने एक एक रिपोजिटरी बनाओ कि जो हमेशा रिवाइज करते रहो वो आंसर्स में आना चाहिए. इसी वजह से एथिक्स के लिए. दूसरा ये कि जो भी जब आप बिग पिक्चर ऑफ या फिर स्पॉटलाइट देखते हो तो इसमें कुछ सजेशंस दिए जाते हैं, कुछ मतलब पॉजिटिव चीज़ों से कि इंडिया को कैसे आगे बढ़ाना है वो चीज़ दी जाती है, वो चीज़ लेना जरूरी है. फिर जब आप कभी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो उसमें कुछ कोट्स दिए रहते हैं, लाइक एक कभी भी कोई आर्टिकल दिया रहता है तो उसमें एक छोटा सा स्निपेट रहता है कि उस आर्टिकल समरी होता है या फिर कोई इंट्रोडक्शन होता है या कंक्लूजन होता है. वो चीज़ को आप अपने अंदर लाना काफ़ी ज़रूरी है. इसका एक शॉर्टकट ये है कि आपकी जो भी टॉपर कॉपीज होती हैं उनमें आप देखो कि वो लोग किस तरह से उस आंसर को लिख रहे हैं और मैं किस तरह से आंसर लिख रहा हूँ, एंड वॉट इज द गैप बिटवीन दीज टू एंड हाउ कुड आई इम्प्रूव विद दैट. अगर आपने देखा कि हाँ किसी टॉपर ने कुछ अच्छा इंट्रोडक्शन लिखा है, कुछ अच्छा बॉडी लिखा है, कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स यूज किए हैं स्पेशली इन केस ऑफ एथिक्स, तो वो चीज़ आप अपने उसमें भी लाना शुरू कर दो कि हाँ चलो यार जस्ट आई मेड अ नोट ऑफ इट एंड आई विल ट्राई टू ब्रिंग इट टू दैट. एक और चीज़ जो मैंने लास्ट ईयर की थी विच इज समथिंग न्यू इज लाइक कि कुछ जैसे नीति आयोग की कुछ रिपोर्ट्स हैं और कुछ अच्छे जैसे अमिताभ कांत की कुछ बुक्स हैं या फिर नंदन इलकानी की बुक्स आई हैं रिपोर्टिंग इंडिया, या फिर कुछ अच्छी अच्छी बुक्स हैं जो इंडिया का विजन फॉर नेक्स्ट 20-30 ईयर्स क्या होगा. उसमें दे टॉक अबाउट लॉट ऑफ थिंग्स, दे टॉक अबाउट इकोनॉमिक्स, दे टॉक अबाउट एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नेंस, इन सब के बारे में बताया गया है. तो वो चीज़ें वो उन बुक्स का अगर आप बुक्स नहीं पढ़ रहे हो तो उनका जो समरी है या फिर उनके पीछे का एक कुछ दिया रहता है या कुछ बुक रिव्यूज होते हैं वो देख के रख लो. और वो चीज़ को आप ये अपने आंसर्स में डाल सकते हो कि इन सो एंड सो बुक this particular author has said this.
लाइक एक व्हाई नेशंस फेल, या फिर जो अभी आप सेपियंस ऑफ सेपियंस पढ़ते हो, एक सेपियंस करके बुक है जो यूवल हरारी ने लिखी है, उसमें कुछ अच्छे अच्छे थॉट्स दिए हैं फॉर हिस्ट्री, फॉर टेक्नोलॉजी, फॉर ये, अगर उनमें से आप कुछ चीजें उठा के अपने आंसर्स में डाल सकते हो तो इट इज वेरी गुड. बट अगेन जो रिकमेंडेड बुक्स हैं वो पढ़ो, इन सबको पढ़ना ये पढ़ना जरूरी नहीं है, इनकी आप समरी पढ़ सकते हो या फिर बुक रिव्यूज पढ़ सकते हो और वहां से चीजें उठा करके वो डाल सकते हो. इट इज जस्ट अबाउट कि आपने जो 200 वर्ड्स लिखे हैं उनमें अच्छी अच्छी चीजें लिखी हों जो किसी और ने ना लिखी हों, और वो चीज इट शोज दैट कि यू आर अ वेल रेड पर्सन. और वेल रेड पर्सन तभी आएगा जब आपने अलग अलग सोर्सेज से कुछ एग्जाम्पल्स इकट्ठा किए हैं, कुछ कोर्स इकट्ठा किए हैं, उससे कोई भी पढ़ेगा तो कहेगा कि हाँ लगता है कि हाँ कुछ थॉट आया है. बिकॉज अगेन अगर आप सिर्फ कोचिंग इंस्टीट्यूट का ही पढ़ते रहोगे, सिर्फ जो बाकी जो चीजें लिखी है वही करते रहोगे तो आपका आंसर थोड़ा ब्लैंड लगेगा. इट इज लाइक अ रिपीटेटिव थिंग. तो उस चीज में आपको थोड़ा डिफरेंशिएट करने की जरूरत है एंड आई थिंक दिस विल हेल्प यू आउट. या डेफिनेटली आई थिंक यू हैव टोल्ड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स हाउ टू एनरिच द आंसर्स व्हिच इज अ बिग इशू. नाउ आई थिंक यू कैन आंसर द क्वेश्चंस व्हिच हैव बीन आस्क्ड इन द चैट बॉक्स because there are different variety of questions. So you can just, yeah, I'll just go through the question. So okay, so somebody has asked what is the timer app. It is Clockwork Pomodoro. I'll just type it here. I think someone has already given that name in the chat box only. Pomodoro. Yeah. Yeah. And Android पे है. I think it will be there on iOS also. ठीक है. तो ये एक अच्छा app है. इसमें like you can make timers और वो उस हिसाब से आप अपने आप को time करके रखो कि हाँ चलो मुझे इतने minutes पढ़ना है focus study. ठीक है. And then so somebody has asked how did you prepare for governance topics. तो governance topics के लिए see एक तो है कि आपकी जो basic books हैं, जो भी आपका जो NCERT और जो Lakshmikanth है, ये आपको thorough होना चाहिए. और governance में specifically कोई book नहीं है जो governance के सारे topics cover करे. एक सुब्बा राव की book है, but वो भी selectively पढ़ो. आपको अगर सेलेक्टिवली पढ़ सकते हो कि अच्छा जो टॉपिक्स आपने लक्ष्मीकांत से कहीं से मिस कर दिए हैं वो आप पढ़ सकते हो. बट व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट इज गवर्नेंस में ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि जो करंट अफेयर्स में क्या आ रहा है. करंट अफेयर्स में हमेशा कुछ ना कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं. वो चीज आपको किसी न किसी कोचिंग क्वेश्चन जब आप टेस्ट सॉल्व करते हैं तो मिल जाती है. और एक और चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम लोग मिस कर देते हैं वो है ARC रिपोर्ट. जो है ARC रिपोर्ट में की जो समरी है, एटलीस्ट अगर आप रिपोर्ट नहीं पढ़ रहे हो तो उसको समरी पढ़ना बहुत जरूरी है. वो चीज आपको करना चाहिए ही चाहिए. वो चीज इम्पोर्टेंट है. और गवर्नेंस के लिए जो एक राज्यसभा टीवी पर एक आता है, एक सीरीज आती है उसका, मुझे ढंग से याद, पॉलिसी वॉच करके, हाँ पॉलिसी वॉच आता है उसमें. तो आप वो चीज देख सकते हो. उसमें आपको ये पता चलेगा कि वॉट इज गवर्नमेंट थिंकिंग और किस तरह से काम चल रहा है. और उस तरह से आपकी वो जो एग्जांपल्स हैं उनको आप अपने आंसर्स में लेके आ सकते हो कि नहीं आ सकते, क्योंकि गवर्नेंस के टॉपिक बहुत ब्रॉड हो जाते हैं और उनमें आप जो अगर आप डिसेबिलिटी चीजें लिखोगे तो आपको नंबर नहीं मिलने वाले हैं. आप अगर किसी जब जैसे बिग पिक्चर में कुछ या फिर पॉलिसी वॉच में कुछ डिस्कस किया गया है या कुछ अच्छे नए एग्जाम्पल्स यूज किए गए हैं तो उसको आप लिखिए. और एक और चीज है कि गवर्नेंस के टॉपिक्स में जब कभी आप कॉन्स्टिट्यूशन के या फिर जब कॉन्स्टिट्यूशन में जो ऑथर्स थे उनके कुछ जो आइडियाज थे उनको अगर आप कुछ डिबेट में पूछा गया है तो अगर आपने ये कोट किया कि वी आर अंबेडकर सेड दिस अबाउट दिस पर्टिकुलर लाइक फॉर CAG और फॉर सम फॉर इलेक्शन कमीशन, तो वो चीज अगर आप उसको अगर आप डाल देते हो एक लाइन में तो वो उससे आपका क्वालिटी ऑफ आंसर गोज अप. और ये चीज कहाँ से आती है? ये चीज आती है अगर आप ढंग से जो ओपिनियन पेजेस पढ़ रहे हो या फिर जो डिबेट्स हैं उनको ढंग से सुन रहे हो. फिर सर फॉर दिस अक्टूबर प्रीलिम्स टिल व्हिच मंथ यू शुड
कवर्ड करंट अफेयर्स. तो आई थिंक इसके लिए तो मुझे लगता है कि आप जनवरी से लेके मे बी फॉर लास्ट ईयर आप उतना जरूरी नहीं लेकिन जनवरी से लेके अगस्त तक का तो आपको करना ही चाहिए. ये अब इस बार बहुत ज्यादा कुछ नई चीजें नहीं है बिकॉज ऑफ ऑल कोरोना कोरोना वायरस की हुई पूरा करंट अफेयर्स में रहा. तो आई थिंक इसमें ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी. एटलीस्ट जनवरी फरवरी मार्च ये तीन महीने का करना बहुत जरूरी है. बाकी जो चीजें हैं इट इज आई डोंट थिंक इट विल मेक टेक मच टाइम ऑफ योर्स. आप ये कंप्लीट कर सकते हो एंड डोंट वेल टू मच इनटू करंट अफेयर्स की ये मुझे आना ही चाहिए. कोशिश ये करो कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो और अपने आप आंसर्स फाइंड आउट करने की कोशिश करो कि ये चीज अगर मुझे नहीं भी आती है तो भी इसका आंसर क्या होगा. ये पहली बार में आपके क्वेश्चंस गलत होंगे ही होंगे. 100% श्योर कि वो गलत होंगे बट इफ यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग तब आपको लगेगा कि अच्छा ये जो क्वेश्चन का जो वर्डिंग्स हैं ये इस तरह से दी गई है और इसके इसमें कुछ एक्सट्रीम वर्ड्स दिए गए हैं कुछ इस तरह से एंड इसके आंसर्स इस तरह से दिए गए हैं तो वो एलिमिनेशन टेक्निक यूज करके आपको वो सॉल्व करना चाहिए. फिर हाउ टू प्रिपेयर फॉर एंशिएंट एंड मेडिवल हिस्ट्री ऑफ फिल्म से मैंने बता ही दिया है. फिर प्लीज टॉक अबाउट एसे पेपर एथिकल सेक्शन. ओके तो एसे के लिए एसे अगेन एसे बहुत ही नेग्लेक्टेड रहता है और एसे में यू कैन स्कोर अ लॉट मोर. इसमें एसे के लिए मैं यही कहूँगा आपसे कि जो ओपिनियन पेजेस होते हैं उनको पढ़ना. उनमें इंट्रोडक्शन कैसे किया गया है और जो कंक्लूजन कैसे किया गया है वो इम्पोर्टेंट है. और एक और चीज जो मैंने की थी वो था कि जो भी योजना और कुरुक्षेत्र फॉर टू इयर्स जो योजना कुरुक्षेत्र इकट्ठा करके उनका जो एक स्टार्टिंग का जो पेज आता है जिसमें जो ऑथर इंट्रोड्यूस करता है एडिटोरियल पेज होता है योजना और कुरुक्षेत्र का उसमें एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में दिया रहेगा और वो उसमें जो ऑथर है वो कुछ किसी तरह से इंट्रोड्यूस कर रहा है कुछ कंक्लूड कर रहा है कुछ बीच बीच में कुछ एंशिएंट स्क्रिप्चर से उसने कुछ कोट डाल के रखे हैं. ये चीज आपको योजना कुरुक्षेत्र से पढ़ने की बहुत जरूरत है. मतलब एटलीस्ट यू विल हैव सम 24 पेजेस मिल जाएंगे आपके फॉर टू ईयर्स. उसमें हर एक कभी गवर्नेंस पर दिया रहता है कभी टेक्नोलॉजी पर दिया रहता है कभी इकोनॉमिक्स पर दिया रहता है. वो आप वहां से सीखने की कोशिश करो कि हाउ अ गुड ऐसे हैज बीन रिटन. स्पेसिफिकली जब कुछ कोट्स आते हैं तो उसके लिए आपको एक वेबसाइट है आई थिंक इट इज फिलोसफी डॉट पता नहीं मैं आपको डाल दूंगा वहाँ पर चैट में डाल दूंगा. उसमें क्या था कि फिलोसफी रिलेटेड एक ब्लॉगर है वो कुछ ना कुछ एक एक पर्टिकुलर कोट उठा करके कुछ ना कुछ लिखना शुरू कर देता है. मतलब इट्स अ ब्लॉग और उसने वो काफ़ी चीज़ें वहाँ पर लिख के रखी हैं. तो वहां से आपको कुछ ना कुछ कोट्स मिल जाएंगे एंड यू कैन सी दैट पर्टिकुलर ऑथर हैज पिक्ड अप रैंडम कोट्स एंड हैज रिटन एसेज अबाउट इट और काफी अच्छा लिखा है. यू कैन टेक सम आइडियाज फ्रॉम दैट. और मैंने भी यही किया था कि मैंने हर एक टॉपिक के लिए जैसे एथिक्स के कुछ हैं तो उससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे वो कम से कम 10 से 15 एसेज बना के रखे थे कि अगर कुछ अगर ऑनेस्टी पर आया या परसिवरेंस पर आया कुछ पर आया तो मुझे क्या क्या चीजें इंट्रोड्यूस करनी है. एंड अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कि क्या लिखना है बट यू हैव अ बैकिंग ऑफ एग्जांपल्स एक एक एग्जांपल्स अगर आपको आता है तो आपके पास जब एग्जांपल्स आते हैं ना तो आप उनको किसी भी तरह से पीक कर सकते हो सूट अ पर्टिकुलर सिचुएशन. तो वो चीज के लिए आप न्यूज़पेपर्स और अगर आप यहाँ पर देखोगे कि ये जो फिलोसफी करके वेबसाइट है मैं अभी आपको उसका लिंक डाल दूंगा वो इम्पोर्टेंट है वहां से आप देख सकते हो. उसमें से आपको बहुत सारे एग्जांपल्स मिल जाएंगे और किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को इंट्रोड्यूस कैसे किया है और क्या एक स्टोरी लिखी है वो चीज भी आपको वहां से मिल जाएगी. यही है कि इसको आपको मल्टीपल सोर्सेज से रेफर करके लिखते रहना है एंड यू हैव टू गेट इट इवैल्यूएटेड एंड दैट कुड बी डन इफ यू जॉइन सम पर्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स और यू कैन रेफर टू सम मेंटर्स जिनको आप अपना दिखाओ उसमें दे कैन फाइंड आउट वेदर इट इज अ स्ट्रक्चर्ड और नॉट स्ट्रक्चर्ड और उसमें आपको इवैल्यूएट करेंगे एंड देन यू विल गेट टू नो. कोई भी आंसर राइटिंग और एसे और एनीथिंग व्हाट यू आर डूइंग इट इज नेसेसरी टू गेट इट इवैल्यूएटेड जस्ट टू सी दैट यू आर ऑन द राइट ट्रैक बिकॉज़ अदरवाइज इट विल बी लाइक शूटिंग इन डार्क कुछ भी पता नहीं चलेगा. यू आर जस्ट स्टडिंग एंड यू आर नॉट इवैल्यूएटिंग योरसेल्फ देन इट इज ऑफ नो यूज. तो व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज कीप राइटिंग एंड गेट इट इवैल्यूएटेड एंड टेक गुड थिंग्स फ्रॉम टॉपर कॉपीज or from different opinion pages. But how did you prepare for Buddhism and Jainism for prelims?
सो इट इज अगेन इट इज वेरी ब्रॉड, इसका कोई एंड नहीं है. जब व्हेन यू थिंक दैट यू हैव मास्टर्ड बुद्धिज्म एंड जैनिज्म, यूपीएससी थ्रोस अ क्वेश्चन दैट यू डोंट नो कि ये क्या पूछा है. बट स्टिल इसमें मैं अगेन यही कहूंगा कि डोंट जस्ट डोंट डेल्व टू मच इनटू इट. अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ के रखा है और जो भी रिकमेंडेड बुक्स हैं जो एंशिएंट और मेडिवल के लिए पढ़ के रखी हैं, इट इज गुड इनफ. आपको ये चाहिए कि अगर कहीं पर आपको कुछ एक क्वेश्चन बैंक मिल जाता है विच इज रिलेटेड टू बुद्धिज्म और जैनिज्म, उससे आप कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लो, या फिर कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट में बुद्धिज्म और जैनिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं वो सॉल्व करके, अगर नहीं आता है तो उसका एक नोट बना करके रख लो. बस उतना ही करना है, उसके लिए परेशान मत हो कि हाँ ये मुझे नहीं आता. अगर आपको नहीं आएगा तो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है आपको नहीं आता है, शायद हो सकता है बाकी लोगों को भी नहीं आ रहा, तो जस्ट डोंट वरी टू मच अबाउट इट. वर्ल्ड हिस्ट्री आई थिंक पीपल मेक टू मच ऑफ एफर्ट इनटू दिस वर्ल्ड हिस्ट्री, एंड अगेन इट इज अ लाइक इफ यू आर नॉट अ हिस्ट्री स्टूडेंट देन आई थिंक यू शुड नॉट डेल्व टू मच ऑफ टाइम इनटू वर्ल्ड हिस्ट्री बिकॉज इट इज वेरी वास्ट. आई थिंक व्हाट यू शुड गो अबाउट इज जितना एनसीईआरटी में पढ़ा है इट इज गुड इनफ. और जो भी ये एक नॉर्मन लुएकर की बुक है विच इज आई थिंक हिस्ट्री स्टूडेंट्स तो पढ़ते ही हैं इन जनरल पढ़ते हैं, तो उसमें बहुत ही क्रिस्प में जो फर्स्ट पेज है उस बुक का उसमें समरी दिया हुआ. आप अगर कुछ नहीं पढ़ रहे हो कुछ तो बस वो समरी पढ़ लो, उसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं. और वर्ल्ड हिस्ट्री हार्डली एक क्वेश्चन आता है 10 मार्कर का, और उसमें भी अगर आपको अच्छे से अच्छा लिखोगे तो उसमें आपको 4 नंबर मिलेंगे या 5 नंबर मिलेंगे, एंड इवन इफ यू डोंट राइट तो आपको 2-3 नंबर मिल जाएंगे. बट इसीलिए वर्ल्ड हिस्ट्री पर ज्यादा टाइम देना जरूरी नहीं है. यू शुड हैव सम आइडिया अबाउट इट, सम आइडिया ऑफ टाइमलाइन, क्या क्या कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुई थी वो जरूरी है. एंड मोर इम्पोर्टेंट इज कि अगर वर्ल्ड हिस्ट्री का अभी यहाँ कुछ हो रहा है, करंट अफेयर्स में चल रहा है, लाइक अभी स्पेनिश फ्लू का काफी चल रहा था, स्पेनिश फ्लू वॉज इन 1919, तो स्पेनिश वॉर रिलेटेड जो हुआ था वो आप रेफर कर सकते हो, वो चीज आ सकती है उसमें. इस तरह से आपको पढ़ना है, रिलेट योर स्टैटिक पोर्शन विद द करंट अफेयर्स. फिर और क्या था, एथिक्स एंड ऐसे, एथिक्स एंड ऐसे के बारे में अगर आपको स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछिए. फिर पूछा किसी ने कि सर हाउ टू रीड इग्नू मटेरियल फॉर सोशियोलॉजी ऑप्शनल, एनसीईआरटी आर ओनली इनफ फॉर दैट सर. सोशियोलॉजी ऑप्शनल के बारे में मुझे आइडिया नहीं है तो आई कैन नॉट कमेंट ऑन दैट. फिर हाँ, यहाँ पूछा किसी ने हाउ टू प्रिपेयर फॉर इकोनॉमी करंट एंड स्टैटिक. सो इकोनॉमी इज समथिंग की वो जो मुझे इकोनॉमी कभी ढंग से मैंने प्रिपेयर नहीं किया, एंड आई डोंट थिंक यू शुड ऑल्सो बी वरी टू मच. इफ आपका इकोनॉमिक सब्जेक्ट नहीं है तो यू शुड नॉट बी वरी टू मच अबाउट इट. वॉट यू कैन डू इज कि आपका जो एनसीईआरटी है 11th 12th का इकोनॉमिक्स का वो अच्छे से आना चाहिए, डेफिनेटली उसमें कोई डाउट नहीं है कि वो उसमें कुछ भी मिस नहीं होना चाहिए. सेकेंड इज कि मृणाल का इकोनॉमी का एक सेक्शन है, यू हैव टू डू दैट विच इज डन वेरी वेल, वो चीज आप कर लो. और मेन्स के लिए इम्पोर्टेंट ये है कि जो आपका इकोनॉमिक सर्वे आता है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है. इकोनॉमिक सर्वे इतना अच्छे से लिखा गया है कि वो चीज अगर आप अपने आंसर्स में लेके आ जाओगे तो योर आंसर्स विल बी टॉप नॉच आंसर्स. और इकोनॉमिक सर्वे अगर आप पूरा, वैसे तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि पूरा पढ़ो, बट इफ यू हैव सम पॉसिबिलिटी ऑफ टाइम एटलीस्ट रेफर द समरी ऑफ इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. और इंडिया एक पर्टिकुलर बुक है, इंडिया स्ट्रेटजी फॉर नेक्स्ट स्ट्रेटजी फॉर इंडिया फॉर नेक्स्ट स्ट्रेटजी फॉर इंडिया करके है, फॉर 75 इयर्स से कुछ था, कुछ तो भी बुक है, या नीति आयोग 75 इयर्स नीति आयोग, हां 75 इयर्स हां, नीति आयोग का बुक पढ़ना जरूरी है. उसमें भी इकोनॉमिक रिलेटेड काफी चीजें दी गई हैं, कैसे हमको शेप करना है इकोनॉमी से, वो चीज पढ़ना जरूरी है. जो कुछ भी नीति आयोग से रिलेटेड कुछ भी आप नीति आयोग की वेबसाइट देख सकते हैं, वहां कुछ ना कुछ आता रहता है. अगर वो लोग कुछ डिस्कस कर रहे हैं विच इज रिलेटेड टू इकोनॉमी इट इज इम्पोर्टेंट, तो वो चीज देखो. और इकोनॉमी में मैंने जैसे रमेश सिंह है वो नहीं पढ़ी, और बहुत सारी अलग अलग बुक्स हैं वो मैंने नहीं पढ़ी, तो इसमें मैं बहुत ज्यादा डीप तक नहीं गया मैंने. लेकिन ये जरूर है कि इकोनॉमिक सर्वे जरूर किया, और जो बजट आता है वो जरूर किया, और एनसीईआरटी पढ़ी. ये चीज आप करोगे, ढंग से करोगे, तो आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों काफी हद तक कवर हो जाएगा. फिर है okay, how to manage the hustle of mind with lots of material in market making profession complex. So this is a very good question, and every student, every aspirant goes through this.
So again, I will tell you, just keep your resources limited. हर एक subject के लिए, हर एक topic के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा दो या maximum तीन books या फिर sources उन्हीं को refer करो. Don't go beyond that. Because anything you are going beyond that, आप उसको justice नहीं कर पाओगे उसके उस source के साथ और वो आपका time consuming रहेगा. आपने अगर कुछ पढ़ा है तो उसको आप revise कर लो. वो ज़्यादा better है rather than picking up a new subject and then doing that. Sir, working employee, how to prepare for 2021, how to manage everything in a short span of time, what to do first and how to complete the statics part. Okay, so for working employees, I think it is a very challenging thing to work, manage work with this thing. So again, you have to be clear in your mind that you have to give this exam and you have to dedicate some slot of your day, busy day for this exam. Because there are a lot of other people who are completely dedicating themselves for this, for 24/7 they are doing this only. And if you are giving at least 4 hours, so those 4 hours should be very productive and very clearly focused that you have to do this. You have to maintain your time, strict timeline and do. And weekends like Saturdays and Sundays are not off for you. You have to utilize those time very judiciously. So that is the only thing that I can suggest. And more important is that if you are not doing anything, any specific thing, but if you are not doing anything, then you have to read the newspaper. Agar aap usse notes bhi nahi bana rahe ho, still you have to make sure that you don't miss any newspaper. Because newspaper, you can still sit in office and start, read it, or at least you can take out some time and read it at home. How to cover ARC report? So ARC report is important, and I think you can refer the summary. Take out some important points from the ARC report and make a notebook out of it. There are some, you can just summarize all this ARC report in at least 10 to 15 pages. Or there are some summaries available online also. See to it that some ideas discussed in ARC report are reflected in your answers in governance, administration, or ethics related questions. If you are able to do that, it is good. World history for optional. So world history is for optional. I think what is important is that Norman Louis has been a book for a period from World War One to the present times. So you have to do that. Usse pehle ka, there's no clear cut distinction ki where it is given or where it is not given. So L. Mukherjee was the book that I had referred. In that it has been giving quite good. And there is one more book of Wizard publications ki, wo book aap utha lo. Aur zyada zaruri ye hai ki books padhne ke bajaye aap refer to the old question papers of UPSC or whatever questions have been asked in that, unke aapke paas answers, refer from so many sources like aap Wikipedia, Google, wahan se aap nikal karke uske answers bana lo and keep on revising that. So that can be done. How, Firka, which pen did you use for exam? So I use the old this Reynolds pen. Works for me. All the exams I have written with this. I don't go with any other pen. So I think this is good enough. Never fails. How to choose your optional? So I think choosing optional is a very important, very fundamental thing of this relative preparation, because optional decides your rank and your selection or not. So how to choose optional? It is something you have to find out, like what is your liking and whether you will be able to read that particular subject for say 24 hours. If you are finding interest in that, then only go with that particular subject. And I refer that ki jo agar aap, like if you are taking some history or sociology, speak to some of your seniors who have qualified with that particular subject, and if find out how they have done it, what kind of sources they have referred. At least shortlist 3-4 subjects that you want to choose from, and then zero it on by the amount of material that is available, the amount of guidance that is available, and your interest also. Because agar आपका मटेरियल भी अवेलेबल है, गाइडेंस भी अवेलेबल है, लेकिन आपको पढ़ने में मजा नहीं आ रहा है उसको,
then it will be quite challenging. So you have to see that कि अगर आप कोई भी ऑप्शनल ले रहे हो, speak with seniors, बात करो कि कैसा सब्जेक्ट है, कितना पढ़ना होगा, क्या करना होगा, वो चीज से करो. और ये भी देखो कि आप अगर आप कोई क्वेश्चन लाइक पिक अप सम क्वेश्चंस पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स एंड सी दैट कि आपको कुछ समझ में आ रहा है, वहां से कुछ समझ में आ रहा है कि चीजें क्या, यू कैन इवन विदाउट स्टडिंग ऑप्शन कैन यू आर यू एबल टू सॉल्व दोस पर्टिकुलर क्वेश्चंस, यू गेट सम काइंड ऑफ फेयर आइडिया दैट कि ओके दिस विल वर्क. मैंने हिस्ट्री ऑप्शन इसलिए लिया बिकॉज आई वॉज क्वाइट इंटरेस्टेड इन माई इन हिस्ट्री सिंस स्कूल डेज. और so it was purely based on my interest, but when I realized that ki isme itna padhna padta hai, so I thought ki okay, let it be, this is my interest, I'll whatever be the syllabus I'll do it. This is how I chose it. Any more questions? I think you have answered each and every area. Last question, is it good to go for 2 test series for optional? I think it is good, but again, you have to balance your preparation, because sometimes it becomes so hectic in those 3 months after prelims that you don't even get time to write even like whatever schedule, like 8 test series or 12 test series, because it becomes very hectic. You have to manage your optionals, you have to manage your GS, so it becomes quite challenging. So if you are finding one particular optional, join it, get your tests evaluated in that particular institute. For the next and take question papers from another test series, and don't join it, but at least see that what questions have been asked and write it at home. If you get time, just write it at home. So rather than joining full time and going test, it might become too hectic. If you are able to manage it, well and good. If not, then dedicate yourself to one particular test series and take the test series from some of your friend other test series, and then you can just write it at your home. Yeah, I think all the questions have been resolved, and I really like thank you everyone who participated in the session, and I really thank you Mr. Rajiv Kumar for sharing his life. Actually, मतलब उन्होंने जिस तरह से अपना pen भी दिखाया कि वो किस तरह का pen use कर रहे हैं, and he shared कि books को reading उन्होंने की, push up करते हैं life में, like we got to know more about your life as a person. Like this is something which is very interesting also, and everyone can relate to own life ki apni life mein bhi hum log isko is tarah se isko use kar sakte hain, and all of your tips are those which are normally not found in any blog ya jo hame nahi milte hain, jo ek kisi bade bhai se ya kisi senior se hi mil pate hain. Kuch aise aapne thoughts share kiye hain, और बहुत सारे क्वेश्चंस आपने एड्रेस कर दिए हैं जो हमने पूछे भी नहीं है, जो पार्टिसिपेंट्स के दिमाग में चलते रहते हैं, हमेशा उनका कंसर्न रहता है. सो रियली ग्रेट कन्वर्सेशन वी हैड, एंड इट्स आवर प्रिविलेज अगेन, माय ऑनर टू होस्ट यू. या गिव मी 2 मिनट्स, आई विल जस्ट शो माय, आई मेंटेन अ जर्नल, उसमें मैं लिखता रहता था कि मैंने आज क्या किया और आज क्या था. दिस लाइक this is a book and I think it is 17/8/2018. Usme maine likha ki things still left to do. I have to do current affairs from this particular, find out which is the trending topic in big picture and refer to that. Yojana Kurukshetra ka ye page padhna hai, to ye likha hai ki revision karna hai history ka ye particular topic, ye likh ke rakha hai. Ye likha hai ki ye hai mera 24/9/2018 ka. इसमें लिखा है कि प्रीएम्बल को थोड़ा ढंग से पढ़ लेना है और उसको मतलब मुझे आंसर्स में लेके आना है प्रीएम्बल से कुछ टॉपिक्स. तो रोज रोज मैं लिखता रहता था कि व्हाट इज माय थॉट्स दैट आर कमिंग. एक जगह लिखा है मैंने लाइक आई स्पोक टू माय फादर एंड ही वाज एनकरेजिंग मी, दैट आल्सो आई रिटन टू राइट एंड नेवर गिव बैक. तो आई जब भी कभी कुछ भी दिमाग में कुछ चल रहा था तो आई जस्ट keep on writing. तो उसका ये है कि whatever the fuss that is inside my mind, the confusion that is inside my mind, it is on the paper and now I don't have to think about it. Make उसी तरह से मैंने plan and बना लिए हैं and I am doing that. तो यहाँ पर जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, this is regarding my interview के लिए preparation के लिए. तो I just written कि today is Monday, a new week today, this week I need to grab every moment of it,
broadly I need to focus on below things. Like I have to practice writing or practice mirror practice for this is for interviews, and form opinion on major issues, be affirmative in answers, bring conviction in your answers. So if I can listen to the interviews of personalities like on All India Radio, so ye sab har ek din ka main kuch na kuch likhta rehta tha ki okay, this is what I have to do, and this so ye this is a kind of a journal that I had maintained, and this helped me a lot in my preparation phase. So if you like, you can just do it. Yeah, really awesome. Matlab ye aapne wo ek tool de diya hai ki jisse we can actually empty our mind and with from a necessary thought and give direction to our mind. Really, like ये तो बहुत practical tool है और ये तो हर किसी को use करना चाहिए and wonderful, really. I think people are asking about that blog जो philosophy वाला है, तो you can tell me later on and we can put on the Telegram group also, not an issue. हम उसको share कर देंगे Telegram group में, and there is one person asking for the commerce optional, so you can email us on contact@dadami.com. I'll personally guide you for the commerce, not an issue. And thank you everyone again for participation and for asking the questions, making this session live. And again, I thank you, Mr. Rajiv Kumar, on behalf of the participants, on behalf of the dadami.com, and for really sharing your life, giving this Sunday more than 1 hour of your life and sharing your life with us. Thank you very much. And thank you all the participants, all the students, and all the best for you for the upcoming prelims and for the life as well. And be strong in this challenging times. And that is what this exam is all about. Yeah. Yeah. Thank you, everyone. So let us complete this session.